हेलो फ्रेंड, हाउ आर यू? कैसे हो सब? मैं तो बहुत ही बोर हो रहा हूँ। चलो आओ थोड़ी सी बातें ही कर लेते हैं। पर बातें करने से पहले एक रूल याद रखना, मेरे साथ कोई बदतमीजी नहीं करनी, डिसिप्लिन के साथ और बड़े ही प्यार के साथ बात करनी है। कोई बदतमीजी मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। ये किसने बदतमीजी की है आप में से? फिट्टे मुंह आपका, आपके साथ बात ही नहीं करनी चाहिए। ये क्या आलू वाले पराठे खा के आए हैं भैया? मूली वाले फिट्टे मुंह। चलो दफा आ जाओ, बड़ी बू आती है आपसे। जाओ जाके नहा के आओ, फिट्टे मुंह।